मेरे पहले तो एक कान में आवाज शुरू हुई, हाँ जी। फिर 2 महीने बाद मतलब दूसरे कान में भी शुरू हो गई, और फिर मार्च में मेरे को सिर में भी आवाज शुरू हो गई थी। अच्छा। और फिर वो 1 महीना तक तो चलता रहा था, फिर अप्रैल से मेरे से मतलब बहुत ही हुँ, कोई दवाई से आराम नहीं, बड़ा अजीब सा लगता था, हुँ, हुँ। परेशान रहता था। करीब 1 महीना बहुत परेशान रहा, उसके बाद भी फिर अप्रैल में आपसे डिवाइस लेने आया था दिल्ली, हाँ वीडियो जी। देखी थी मैंने आपकी यूट्यूब पे। हाँ जी। फिर उसको लेने के बाद मेरे को 15-20 दिन में ही 60% आराम हो गया था ओके सर। इस डिवाइस से ही। ओके सर। अब मेरे को 90% तक रिलीफ है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि बिल्कुल ठीक हो। कल परसों ही मेरे को ऐसा लगा है, हाँ जी। संडे को।